1.5 घंटे मेहनत करने के बाद ये साड़ी चुनती हुई है। देखते हैं कल सुबह क्या निकल के आता है। बहुत दिन नहीं आई है लेकिन मुझे सोना नहीं है क्योंकि कुछ तो काम करना है। हाँ बट मैं थोड़ी सी टेंशन में हूँ कि कल सुबह क्या बनेगा। देखते हैं कल सुबह फिर रात को जो स्ट्रगल किया था चोटी बनाने में उसके लिए स्ट्रगल लग रहा है चोटी को खोलने में। बट देखते हैं रिजल्ट क्या होता है। ऑफिस के लिए भी ले गई फर्स्ट जो भी डिजाइन चलते हैं अभी क्यों बनाई थी यार अभी तो आ रहा तो मैंने का बहुत मेहनत के बाद ये बैग निकल जाए और मैंने स्टाइल करके तैयार होने जा रही हूँ। आपको फाइनल लुक मेरी किसी वीडियो में मिलेगा। Thank you for watching this video. Please subscribe my channel. Bye bye.